साथी नमस्कार, जय सिया राम। आज हमारे साथ में आगे बढ़े, पूर्ण ट्रेनिंग मिले। हल्के देश से आगे हीरो मोटोकॉर्प वो अपने सभी मैकेनिक भाइयों के लिए जो कि हमारी गाड़ियाँ जो होती हैं हीरो की वो ठीक करते हैं, उन सभी के लिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा गया है। एक नई टेक्नोलॉजी आई है BS6 टेक्नोलॉजी, तो उसके अंतर्गत हमने सभी मैकेनिक भाइयों के लिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा। कहाँ से आए हुए हैं? 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। मेरी समझ में कोई सुधार नहीं हुआ। हीरो को नीचे डालने का यही सुधार हो रहा है कि बस नीचे डालते जाओ। ये गाड़ी में इतनी कमी है कि यदि हम गिनवा देंगे ना, अगर हम लोग जो मिस्त्री लोग बैठे हैं गिनवाएंगे ना, तो गाड़ी पूरी तरह से फेल है। और दूसरी चीज़ बता रहे